देखो दोस्तों, इस टेबल में रखे हुए पैसों को जो सबसे ज्यादा उठा पाएगा तो वह सारा पैसा उसी का हो जाएगा। तो सबसे पहले ये पागल लड़की इस बड़े से थाली से पैसों को उठाने लगती है और यह लड़की कुछ ही पैसों को उठा पाती है और यह लड़की इस गेम को हार जाती है। अब बारी आती है ये लड़की की और ये पागल लड़की अपने शरीर में पूरे टेप को लपेट लेती है। उसके बाद पैसों के ऊपर सो जाती है, लेकिन टेप में तो बहुत ही कम पैसे चिपकते हैं और ये लड़की का भी पोपट हो जाता है। अब बारी आती है ये लड़के की और यह लड़की बड़े से चम्मच से पैसों को उठाने लगती है, लेकिन उसे देखने से पहले अगर नदी में एक साइड माँ डूब रही हो और दूसरे साइड पैसा, तो आप किसे बचाएंगे? माँ को बचाने वाले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में आई लव यू माँ लिख दे। और ये लड़की तो सच में इस गेम को जीत जाती है।